नीलेश जी, आपका फोन आया है, कृपया करके अपनी फोन उठाइए और बात कीजिए। आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए हैं, किसी को आपसे इम्पोर्टेंट बात करना है, सो कृपया करके फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो नीलेश जी, प्लीज पिक अप द कॉल। नीलेश जी, आप कहाँ पर बिजी हो? आपसे रिक्वेस्ट है कि कृपया करके फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। नीलेश जी के आपके चाहने वाले आपको कॉल किए हैं, सो कृपया करके उनका फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए।